नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है विश्वकर्मा टेक्निकल में। तो दोस्तों, ये 12 इंच की आटा चक्की है, घरेलू आटा चक्की, और सिंगल फेस मोटर से ये चलती है। 2 एचपी की इसके ऊपर मोटर लगती है। इसमें प्रॉब्लम हो रही है, आटा बारीक नहीं हो पा रहा है और चक्की बहुत ही ज़्यादा आवाज़ कर रही है। तो दोस्तों, चक्की को खोलते हैं और देखते हैं आखिर चक्की के अंदर क्या क्या प्रॉब्लम है। और इन्होंने खुद से ही मतलब रिपेयरिंग की है, इन्होंने टके वगैरह। तो कहाँ क्या गड़बड़ हुई है दोस्तों, वो आपको बताएंगे, वीडियो में बने रहिए आप। तो दोस्तों देखिए, दोनों पत्थर खुल चुके हैं। तो दोस्तों, इन्होंने पत्थर के बॉर्डर के ऊपर भी लाइनिंग बना दी है। तो दोस्तों, जो एमरी पत्थर होता है उसके ऊपर लाइनिंग नहीं बनानी होती है। और अगर चक्की आपका ज़्यादा पत्थर रफ होता है, चिकना आटा आता है, और अगर आप हल्की लाइनिंग बनाते हो तो कोई दिक्कत नहीं है। और इसका एक बेरिंग है दोस्तों, वो मैं निकाल रहा हूँ। तो थोड़ा बेरिंग दोस्तों जाम है और इसमें दोस्तों ग्रीस वगैरह भर के उसके बाद उसको फिटिंग करेंगे। और ये दोस्तों इसका वर्म है, देखिए आप, काफ़ी हेवी वर्म है दोस्तों। इस टाइप का वर्म मैंने पहली बार ही देखा है। वैसे काफ़ी जगह आपने देखा ही होगा, नॉर्मल जो वर्म आता है, इसमें दोस्तों ये चूड़ियाँ होती है वो ज़्यादा मात्रा में है और वर्म के आगे ही स्प्रिंग लगी हुई है। तो ये अच्छा वर्म है दोस्तों। और थोड़ी सी पत्ती नीचे लेंगे दोस्तों, और इसमें 4 नाली की बनी हुई है दोस्तों, और 4 नाली काफ़ी होती है दोस्तों। और काफ़ी जगह 6 नाली देते हैं 12 इंच के अंदर। तो 6 नाली की ज़रूरत नहीं है, वैसे 3 और 4 नाली बहुत है। तो देखिए आप, अंदर से दोस्तों पेटा को आपको ले लेना है। और बॉर्डर आपको दोस्तों 1.5 से पौने 2 इंच ही रखना है, ज़्यादा नहीं रखना है दोस्तों, तभी आपका आटा बारीक बन पाएगा। और नाली दोस्तों इन्होंने क्या ज़्यादा तिरछे कर दी है। हर वीडियो में बताता हूँ, तिरछी होना ज़रूरी है नाली की, लेकिन ऐसा भी नहीं हो कि आप ज़रूरत से ज़्यादा तिरछी कर दो। तो उससे क्या होगा दोस्तों, दाना क्या तुरंत बाहर निकलने की कोशिश में रहेगा। तो आपका क्या का टुकड़े, हल्के टुकड़े आएंगे दाने पिसाई के अंदर। तो दोस्तों थोड़ी थोड़ी मैंने नाली की सुधार की है और बाहर तक मुंह पूरा खोल दिया है। और आप दोस्तों बाहर पे हल्की नाली बनाते हो, इससे क्या होता है, पत्थर के अंदर आटा चिपकता है, जो फेस होती है पिसे होती है वहाँ पर भी आटा चिपकता है। तो आप पूरी तरह से नाली बनाइए। और ये पत्ती दोस्तों हमेशा नीचे रखनी है। कभी भी अगर आपकी नाली गहरी होती है तो आपको नाली में आटा नहीं लगाना है, नाली की चौड़ाई ज़्यादा कर लेना है। मैं एक वीडियो लेके आऊँगा दाना बाहर आने के ऊपर स्पेशली, जो कि मैं पत्थर के ऊपर से मैं खुद आपको समझाऊंगा। ये है दोस्तों फिक्स वाला पत्थर, घूमने वाला पत्थर कंप्लीट हो चुका है। अगर तिरछे ज़्यादा होती है नाली की और अगर कम होती है तो आपको एक ही बार में सही नहीं करना है, थोड़ी थोड़ी मात्रा में आपको कम ज़्यादा करना है दोस्तों। एक ही बार में आप नाली को सही करने जाओगे तो आपकी नाली की चौड़ाई ज़्यादा हो जाएगी, जिससे आटा आपका रफ आने लगेगा। तो नाली की गहराई के अनुसार ही नाली की चौड़ाई बनाएं। ऐसा नहीं कि आप मतलब हल्की गहरी कर रहे हो, चौड़ाई ज़्यादा कर रहे हो, तो उससे भी आपका आटा रफ होगा। तो जितनी गहरी होती है उसी के अकॉर्डिंग नाली की चौड़ाई बनती है। और पत्थर को भी ध्यान रखना होता है, आपका पत्थर कैसा है, रफ है या चिकना है, उसी के अनुसार आपको टकई मारना है। काफ़ी जगह पेटा भी चलाते हैं अंदर तक, तो ज़्यादा पेटा चलाने से चक्की ज़्यादा गर्म भी होती है दोस्तों और आटा बारीक नहीं बन पाता है। तो दोस्तों ये वाला पत्थर भी कंप्लीट हो चुका है। और अब दोस्तों वो बेरिंग खोला था जो फिक्स वाले पत्थर के अंदर, ये नया नया क्या सॉरी ग्रीस वगैरह डाल के दोस्तों इसकी फिटिंग वगैरह कर देते हैं।
तो दोस्तों कंप्लीट फिट हो चुका है बेरिंग। अब दोस्तों पत्थर फिटिंग वगैरह कर लेते हैं। अगर आपका पत्थर ज़्यादा ज़्यादा रफ हो चुका है, आटा बारीक नहीं बन पा रहा है, आपने नाली वगैरह बिल्कुल सही बनाई है, तो आपको क्या करना है, थोड़ी सी रेत लेना है और उसके अंदर आटा जो होता है वेस्ट वाला वो मिक्स कर लेना है और बारी बारी से 2-3 बार पीस लेना है। उससे क्या होगा, आपके पत्थर की पॉलिश अगर बिगड़ चुकी है, पत्थर का लेवल बिगड़ चुका है तो वो सही हो जाएगा। उसके बाद आपको छोटी चक्की में ध्यान रखना है, ज़्यादा मात्रा में दलिया नहीं करना है। अगर आप 20 से 25 या 50 केजी दलिया करते हो या 100 केजी दलिया करते हो, तो उसके बाद आपको 20, 25, 30 केजी गेहूँ पीसना बहुत ज़रूरी है। अगर आप कंटिन्यू दलिया ही करोगे तो आपका पत्थर रफ हो जाएगा। दोस्तों ये पुली का जो बोल्ट टूट चुका था यहाँ से, तो मैंने दूसरा होल डलवा के उसमें आटे वगैरह डलवाए हैं, देखिए आप। और दोस्तों ये पुली आवाज कर रही थी जो फर्स्ट में आपने देखा, तो दोस्तों देखिए यहाँ पे ग्राइंडर से पता नहीं किसने किया, इतना चौड़ा दोस्तों ये बना दिया है। तो दोस्तों अगर इतना ऐसा रहेगा तो आपकी पुली ऐसे यूज हो जाएगी। तो दोस्तों मैं नया कर रहा हूँ यहाँ पे। अगर काफ़ी जगह होल भी होता है, अगर आपका होल है तो सबसे बढ़िया दोस्तों। अगर होल नहीं है तो आप देखिए इस तरह से बना सकते हो ग्राइंडर की मदद से। उसके बाद को आपको पुली को फिट करना है। और अगर पुली लूज है दोस्तों तो आपको पैकिंग डालना है, जो चादर का जो पतला वाला होता है दोस्तों, वो आपको डाल के आप बढ़िया से बोल्ट को टाइट कर लीजिए। पुली लूज नहीं रहनी चाहिए। और बेल्ट देखिए ज़्यादा मात्रा में टाइट है, तो ज़्यादा मात्रा में बेल्ट टाइट नहीं रखना है। इससे क्या होगा, बेल्ट भी खराब होगा और पुली जल्दी लूज हो जाएगी दोस्तों। तो दोस्तों मोटर को दोस्तों एडजस्ट कर रहा हूँ। मोटर को एडजस्ट करने के बाद देखिए हमने चक्की को चालू कर दिया है। अब थोड़े से दोस्तों हम गेहूँ डालेंगे। और दोस्तों ये गाला जो सुपड़ी है दोस्तों, इसके बोल्ट वगैरह कहीं घूम चुके हैं, इसीलिए दोस्तों यहाँ कपड़ा लगाना पड़ रहा है नीचे। और मेरे पास दोस्तों बोल्ट नहीं थे, नहीं तो मैं डाल देता दूसरे। तो दोस्तों चक्की चालू हो चुकी है और आटे की क्वालिटी दोस्तों देख सकते हो एकदम ही बढ़िया आ रही है, एकदम पाउडर के समान है दोस्तों। नेक्स्ट वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।